बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हम बात कर रहे थे इंटरमिटेंट मिसफायर ड्यू टू फ्यूल इंजेक्टर और इग्निशन कॉइल कि ऐसा मिसफायर जो कभी होता है और कभी नहीं होता, और प्राइमरीली फ्यूल इंजेक्टर में इंटरमिटेंसी की वजह से या इग्निशन कॉइल में इंटरमिटेंसी की वजह से। हमने लास्ट लेक्चर में काफ़ी सारी चीज़ें कवर कर ली थी। मैं क्विकली उनको रन डाउन करूँगा। ये बेसिकली ये लेक्चर ऑटो डायग्नोस्टिक सीरीज का एक पार्ट है जिसमें हम बात कर रहे हैं। और हमने सीक्वेंस डिस्कस किया था और फिर हमने देखा था कि मिसफायर बेसिकली कहते किसको है और इंटरमिटेंट मिसफायर क्या है और क्यों ये चैलेंजिंग बन जाता है जो ऑटो इलेक्ट्रिशियन है, मैकेनिक्स हैं उनके लिए। क्योंकि मिसफायर हमने बात की कि जी मिसफायर जब एक एग्जिस्ट ही नहीं कर रहा, उस वक्त ख़त्म हो चुका हुआ है, वो एक दफ़ा आया, उसने मिसिंग की और उसके बाद दोबारा गाड़ी मिस नहीं कर रही है, तो उसको डायग्नोज करना, उसको पता चलाना कि जी किस वजह से ये चीज़ हुई थी, काफ़ी प्रॉब्लमेटिक बन जाता है। फिर हमने ब्रॉडर कैटेगरीज कवर की थी मिसफायर की रीजंस की, जिसमें हमने कहा था अगर स्पार्क नहीं होगा कम्बस्शन चैम्बर के अंदर, या फ्यूल स्टार्वेशन होगी, या फिर कोई मैकेनिकल इश्यूज होगा। और स्पार्क के केस में हमने बात की थी कि कम्बस्शन नहीं होगी तो फायर मिस होगी, यानी कि मिस फायर अकर होगा। और जब मिस फायर अकर होगा कम्बस्शन स्पार्क ना होने की वजह से, तो ऑक्सीजन और अनबर्न फ्यूल जो है ना वो एग्जॉस्ट के थ्रू कैटालिटिक कन्वर्टर की तरफ और अपस्ट्रीम और लो स्ट्रीम ऑक्सीजन सेंसर की तरफ जाएगा। और जब वहां पे जाएगा तो जो वाइड बैंड सेंसर है, हमने कहा जो भी ऑक्सीजन सेंसर है, वाइड बैंड है, नैरो बैंड है, ये ऑक्सीजन डिटेक्ट करते हैं, ऑक्सीजन को कंपेयर करते हैं बेसिकली, ये फ्यूल को नहीं डिटेक्ट कर सकते। तो वो देखेगा कि ऑक्सीजन अवेलेबल है और सिस्टम में, अदरवाइज अगर कंबस्शन होती सिलेंडर के अंदर तो ऑक्सीजन जो एयर के साथ आई थी वो मैक्सिमम ऑक्सीजन वहां पे कंज्यूम हो जाती फायर को ऑगमेंट करने के लिए, कंबस्शन को ऑगमेंट करने के लिए। बट ऐसा नहीं होगा। जब ऐसा नहीं होगा तो ऑक्सीजन नॉर्मल से ज्यादा बाहर आएगी, तो उसको ऑक्सीजन सेंसर पिक कर रहा होगा, और जब वो पिक करेगा तो वो कहेगा कि गाड़ी लीन चल रही है, जबकि गाड़ी बेसिकली रिच चल रही होगी, फ्यूल ज्यादा ले रही होगी। और फिर हमने कहा कि कैटालिटिक कन्वर्टर में चूंकि टेम्परेचर बहुत ज्यादा होता है, रेड हार्ट हो चुका होता है, 400 टू 600 डिग्री 40 के आसपास हो रहा होता है, तो जो फ्यूल जाएगा वो बर्निंग बर्निंग कंबशन चैम्बर वाली तो नहीं होगी, कंप्रेशन नहीं है वहां पे, बट ये है कि किसी हद तक बर्निंग होगी। और वहां पे जो ऑक्सीजन जो साथ आई थी वो कुछ कंज्यूम होगी, और साथ में जो कैटालिटिक कन्वर्टर केमिकल रिएक्शन के साथ जो ऑक्सीजन प्रोड्यूस करता है उसको ऐड करने के लिए, वो भी होगी। तो जब ये बर्न होकर एग्जॉस्ट फर्दर जाएगी कैटालिटिक कन्वर्टर के बाद, जो अगला सेंसर है ऑक्सीजन का, वो जब देखेगा तो वो देखेगा कि ऑक्सीजन कंटेंट कम है, क्योंकि ऑक्सीजन कंटेंट कैटालिटिक कन्वर्टर में जो हल्की फुल्की बर्निंग हुई है उसके साथ कंज्यूम हुआ है, तो वो शो करेगा रिच मिक्सचर। यहाँ इंपॉर्टेंट चीज ये है कि लीन मिक्सचर पहला सेंसर करेगा जबकि एक्चुअली रिच है गाड़ी, और जो दूसरा सेंसर है वो रिच मिक्सचर। ये किस केस में है, ये याद रखने की जरूरत है कि जब कंबस्शन चैम्बर के अंदर स्पार्क नहीं है, और इसी चीज के हमने आगे जाके एनालिसिस करने हैं इंशाल्लाह। फिर हमने बात की थी कि जो मिसफायर है लैक ऑफ फ्यूल डिलीवरी, जिसमें हमने कहा कि जी अगर आपका कोई फ्यूल इंजेक्टर इंटरमिटेंट है, क्लॉग्ड है, बंद हो जाता है, इलेक्ट्रिकली बंद हो जाता है, तो उस केस में भी ऑब्वियसली कंबस्शन चैम्बर के अंदर कंबस्शन नहीं होगी और मिसफायर होगा, और सिलेंडर के एग्जॉस्ट से क्या चीज पे निकलेगी, इस दफा फ्यूल नहीं है। लास्ट केस में फ्यूल आ रहा था, इसमें फ्यूल नहीं है तो ऑक्सीजन सारी आएगी। जब ऑक्सीजन आएगी तो अपस्ट्रीम सेंसर जो कि वाइड बैंड सेंसर है या ऑक्सीजन सेंसर है, वो उसको कहेगा लीन है, और इस दफा जो वो सेंस कर रहा है, कंप्यूटर को कम्युनिकेट कर रहा हो, बिल्कुल ठीक है, और गाड़ी को यही बता रहा, लीन ही होगी गाड़ी और लीन ही बता रहा होगा। बट जब आप आगे जाएंगे कैटालिटिक कन्वर्टर में, तो उस ऑक्सीजन जो ऑलरेडी ऑक्सीजन आ रही है बगैर उसने कहीं ऑगमेंट नहीं हुई बनने के दौरान, यहाँ पे फ्यूल भी नहीं है। कैटालिटिक कन्वर्टर में जब फ्यूल नहीं है तो ऑक्सीजन की अमाउंट जो कैटालिटिक कन्वर्टर प्रोड्यूस करता है अपनी हीट अप होने पे, अपने मटेरियल मेटालिक रिएक्शन के साथ, केमिकल रिएक्शन के साथ, तो वो ऑक्सीजन फर्दर ऐड अप होगी और आपका सेंसर इस जगह पे मजीद आपको लीन का सिग्नल, जो डाउनस्ट्रीम सिग्नल सेंसर है वो लीन का सिग्नल देगा। फिर अगली बात हमने की कि मैकेनिकल इश्यूज की वजह से मिसफायर हो सकता है। मैकेनिकल इश्यूज को हम यहाँ पे डिटेल में डिस्कस नहीं करेंगे, बट यहाँ पे समझने की जरूरत है, मोस्टली ये बहुत लेस लाइकली है कि इशू मैकेनिकल हो, यानी कि रिंग पिस्टन वॉर्न ऑफ हो चुके हैं, आपका सिलेंडर के अंदर कोई इश्यूज हैं, वेल्व के अंदर इशू हैं, टाइमिंग के कोई मैकेनिकल इश्यूज हैं, तो वो लेस लाइकली है कि वो इंटरमिटेंट मिसफायर काज करे।
इट कुड बी बाज़ औक़ात ऐसे, यानी कि लोग हैं जिन्होंने इस तरह के इश्यूज देखे हैं, बाज़ औक़ात ऐसा कोई बहुत ही रिमोट जाके ऐसी occurrence होती है कि टेम्परेचर अप होता है तो वो मिसफायर खत्म हो जाता है, जब टेम्परेचर डाउन है, जब आपने गाड़ी स्टार्ट की उस वक्त मिसफायर नहीं है, या गाड़ी स्टार्ट की है मिसफायर है बाद में नहीं है। तो लेकिन बट दीज आर वेरी लेस केसेस, इस तरह की इंस्टांसेस हैं, तो हम इसको फिलहाल इशू नहीं करेंगे। बट हमें ब्रॉडली ये समझने की जरूरत है कि तीन चीजें हैं। वन इज के जी आपका स्पार्क ना हो, टू इज फ्यूल ना आए, और थर्ड इज मैकेनिकल इशू, यानी कि उसके अंदर कंप्रेशन लॉसेज हों, कोई और इश्यूज हों। आगे हम चलते हैं इससे। तो यहाँ पे हम बात करेंगे कि क्या डाटा पैरामीटर आइडेंटिफायर्स होते हैं। पिट्स स्टैंड फॉर पैरामीटर आइडेंटिफायर्स। जो स्कैनर के थ्रू हम जो डाटा देखते हैं उसमें हर जो वहाँ पे मुख्तलिफ चीज़ें नज़र आ रही होती हैं, तो उनको पिट्स कहते हैं, पैरामीटर आइडेंटिफायर्स होते हैं। तो उन कौन से डाटा पिट्स को हम देखें जिससे हम स्कैनर पे बैठे ही गाड़ी को स्टार्ट करके बगैर कोई चीज़ खोले हम उनके एनालिसिस से हम ये डायग्नोज कर सकें कि मिस फायर किस वजह से हो रहा है या हुआ था। अब जब हम कह रहे हैं कि इंटरमिटेंट, हम एक तरफ कह रहे हैं कि जब खत्म हो गया आपके सामने नहीं है तो कैसे डायग्नोज करेंगे, तो फिर ये पिट्स कैसे हेल्प करेंगी। ये ऐसे हेल्प करेंगी कि आपके जो स्कैनर्स हैं जो थोड़ा सा चीप, एक तो 4-5 हज़ार के स्कैनर्स आते हैं, ऑब्वियसली उसमें ये चीज़ नहीं होती, बट जो हाई एंड है 20-30 हज़ार का, 40 हज़ार ऑनवर्ड की जो रेंज में जो स्कैनर्स आ रहे होते हैं, उनके अंदर ये प्रोविजन होती है कि आप उसको कनेक्ट करके गाड़ी को अगर आप टेस्टिंग के लिए ले जाते हैं तो आप इन डाटा पैरामीटर्स को रिकॉर्ड करते हैं। तो वो अपने आपके मोबाइल के अंदर स्कैनर की टैब के अंदर उसको रिकॉर्ड करना शुरू कर देता है, तो आपको वो ग्राफ्स, वो पैरामीटर्स रिकॉर्डेड बाद में एनालिसिस के लिए मिल जाते हैं। तो इस वजह से आप डाटा के डायग्नोसिस इंटरमिटेंट के लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल हो जाता है, बहुत आसानी दे देता है आपको, और आप बहुत इजीली एक गाड़ी को टेस्ट ड्राइव पे ले जाएं, उसने एक या दो दफ़ा मिसफायर किया, जिसको ऑब्वियसली आप उसी वक्त रोकेंगे गाड़ी, बट वो मिसफायर खत्म हो गया। बट ये है कि चूंकि उसका पैरामीटर्स रिकॉर्ड हो चुके हुए हैं, तो बाद में वापस आके आप उन पैरामीटर्स को, रिकॉर्डिंग को देख के एनालाइज करके ये अंदाजा कर सकते हैं कि ये इशू आइदर फ्यूल इंजेक्टर की साइड पे है या इग्निशन कॉइल की साइड पे है। तो उसके लिए पैरामीटर्स कौन से हैं, वो ये हैं कि आप जो अपस्ट्रीम सेंसर है, भले वो यहाँ पे मैंने वाइड बैंड ऑक्सीजन या लैम्डा सेंसर लिखा हुआ है, लेकिन बहुत सारी गाड़ियां ऐसी हैं जिसमें दोनों साइडों पे नैरो बैंड सेंसर ही होता है। तो बहरहाल जो भी है, जो फर्स्ट सेंसर है कैटालिटिक कन्वर्टर से पहले, उसका उसके पैरामीटर जो कि लैम्डा के केस में वो एक वैल्यू दे रहा, रेशियो में वैल्यू दे रहा होता है, जो कि रेशियो 1 के गिर्द चल रही होती है। 1 से या थोड़ा सा ऊपर या थोड़ा से ज्यादा वैल्यूज आ रही होती हैं। और जो नैरो बैंड सेंसर अगर ऊपर भी नीचे भी वही है, तो उसकी वैल्यूज आपको वोल्टेजेस में मिल रही होती हैं, और वो वोल्टेजेस अप एंड डाउन हो रही होती हैं 0 से लेके 1 वोल्ट के बीच में, यानी कि 0.1 से लेके 0.99 तक ये वैल्यूज चल रही होती हैं। तो इन पैरामीटर्स को हमने रिकॉर्ड करना है और फिर उनका ग्राफिकल एनालिसिस करना है। ये चीज याद रखिए कि जो आपका ऑक्सीजन सेंसर नैरो बैंड है, उसमें 0.45 वोल्ट अगर वो आपको दे रहा है, 0.45 वोल्ट के इर्द गिर्द उसकी वैल्यूज अप एंड डाउन हो रही हैं, तो वोल्टेजेस के अंदर, तो वो बेसिकली 0.45 ऐसी वैल्यू है जो कि ये बताती है कि ये परफेक्टली आइडली जो है ना, जो स्टैक्योमेट्रिक रेशियो है कि 14 हिस्से आपकी एयर और 1 हिस्सा आपका फ्यूल, ये उसको मेंटेन कर रहा है। बट इसकी वैल्यू कंप्यूटर फ्लक्चुएट कराता रहता है, क्योंकि उसमें उसने इसकी फीडबैक भी लेनी होती है, और कंप्यूटर में फीडबैक का तरीका ये है कि इसकी एक वैल्यू आती है और उसके बाद वो थोड़ा सा उस वैल्यू से, अगर वो ऊपर की तरफ है 0.45 से ऊपर है तो वो थोड़ा सा फ्यूल कम करता है, और अगर नीचे की तरफ है थोड़ा सा ज्यादा करता है। फिर रिस्पॉन्स देखता है कि ऑक्सीजन सेंसर उसको उस फ्यूल के हिसाब से क्या वैल्यू चेंज कर रहा है कि नहीं कर रहा है, इस तरह से उसको फीडबैक भी मिलती है। इसी वजह से अगर कोई किसी सेंसर में कोई इशू हो और वो उसको रिस्पॉन्ड ना करे, और कंप्यूटर ने डेलिबरेटली फ्यूल थोड़ा सा कम किया या ज्यादा किया है, और वो देखता है कि जी वैल्यू कम या ज्यादा उसी हिसाब से नहीं हो रही, तो फिर ऑब्वियसली वो कहता है कि सेंसर के अंदर इशू है, और वो एक कोड जनरेट करता है। लाइकवाइज लैम्डा जो सेंसर है उसमें भी यही चीज है, बट उसमें ये है कि वो 1 के इर्द गिर्द चीज हो रही होती है, 1, 1.2, 1.01, 1.05 या 1.1, या 1 से नीचे 0.9, 0.9 पर, इस तरह से ये वैल्यू, और इसमें भी वैल्यू अप एंड डाउन लाजमन चलती रहती है, और डेलिब्रेट ये डिजाइनिंग ऐसी होती है कि कंप्यूटर इसको एक वैल्यू पे रखने नहीं देता, भले कंबशन हो रही है उस तरह से, उसने उस हिसाब उसको चेंज करने के लिए फ्यूल को कम या ज्यादा करना ही करना होता है, जस्ट टू टेक द फीडबैक। ठीक है जी, अब हम आगे चलते हैं।
आगे चलने से पहले मेरे ख्याल में वीडियो तकरीबन 10 सेकंड की होगी है। मेरा ख्याल है मुझे इसका पार्ट 3 भी बनाना पड़ेगा, जिसमें हम आगे चल के डिस्कस कर रहे होंगे इस चीज को रिगार्डिंग जो ग्राफ्स हैं उनके ऊपर बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम।